देख सकते हैं ड्रेस की दुकान, और यहाँ पे और एक ड्रेस की दुकान, यहाँ पे बहुत सारे ड्रेस की दुकान है। मैं लिपस्टिक लगा चुकी हूँ और आप मेरा फाइनल लुक देख चुके हैं। मैं यहाँ पे गुपचुप वगैरह आपको ईद करने का वगैरह मिल जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारे मॉल है, आप चाहे तो बहुत सारे मॉल पे जा सकते हैं। और रेलवे स्टेशन का में वहाँ भी जा सकते हैं। 1500 लगेंगे, सामने वाला मुझे पता है। यहाँ पे बहुत सारे आदमी भी बैठ सकते हैं ट्रेन पे। चलो ठीक है, जान दो हाँ, हो गया। हेलो गाइस, मैं रॉक गार्डन दार्जिलिंग, और यहाँ पे काफी फाउंटेन है, आप देख लीजिए। चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। फाइनली हम लोग को रॉक गार्डन फाइनली हम लोग टिकट ले चुके हैं। तो पहुंच चुके हैं और यहाँ का खूबसूरत नजारा आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। ये देखिए, ये लड़की फूल तोड़ ले रही है, साफ लिखा हुआ फूल तोड़ना मना है। इसको इस जुर्म में इसे अंडर अरेस्ट करना होगा। तो इसको अंडर अरेस्ट कर लिया जाए। गलती से करा है, इसलिए मुझे माफ कर दो। मेरा जैसा बेटे गाइस, मेरी दोस्त से मिलिए, इसका नाम है रेहान। माय नेम इज एंटी सर, असली नाम ये मेरा। गाइस देख सकते हैं, इसने अपना नाम इंग्लिश से बता चुकी हूँ, तो मेरा नाम भी सुन लीजिए। माय नेम इज सनाया। थैंक यू, धन्यवाद।
इसमें मतलब होटल में जा रही है और मुझे खोने का मन नहीं कर रहा है।